शहर में अचानक कुछ अजीब मौतें होने लगी। मोटे लोग अचानक दुबले होकर मरे पाए गए। उनके अंग पूरी तरह से नष्ट हो चुके थे। जांच में पता चला कि सबका कनेक्शन एक नए स्लिम लाइफ सेंटर से, जहां बिना डाइट और एक्सरसाइज के वजन घटाने का वादा किया जाता था। असलियत ये थी कि सेंटर की मालकिन बिमला देवी कोई इंसान नहीं बल्कि एक चर्बी खाने वाली राक्षसी थी। वो कपिंग थेरेपी के नाम पर लोगों की चर्बी चूस लेती थी और खाने में नशीले पदार्थ मिलाकर दर्द छुपा देती थी। तभी राक्षस शिकारी भाई अर्जुन और समर ने इस राज का पर्दाफाश किया। उन्होंने बिमला की असली डरावनी शक्ल सबके सामने लाकर उसका अंत कर दिया।